बॉस इधर कोई मेडिकल स्टोर है क्या? थोड़ा आगे इधर यहाँ से आपको लेफ्ट आगे। पहला लेफ्ट। हाँ थोड़ा लेफ्ट आगे। अजीब सा एकदम खांसी आ रहा है यहाँ उधर है ना अजीब खांसी है यार। इधर इधर लेफ्ट ना। मैं क्या बोल रहा था, यहाँ पे कोई मेडिकल स्टोर है क्या नजदीक में? तो अजीब सा खांसी आ रहा है देखो। 5-10 मिनट किधर 4-5 मिनट। अजीब सा है इधर। ऐसा सुना कभी खांसी मेरे मुंह से ना? वैसे इधर कोई दवाई का दुकान है क्या? मेरे को बहुत अजीब सा खांसी आ रहा है, तो जरा बता सकते हैं? एकदम अजीब है देखो। ऐसा खांसी आ रहा है, समझ में नहीं आ रहा मेरे। मेडिकल में जाना। किधर क्या हो, हंस रहे क्यों, मजाक उड़ा रहे हो? खांसी आ रहा है आप ऐसा कर रहे हैं? नहीं, ऐसा खांसी आ रहा है मेरे को। इधर भाई। अरे भाई साहब, यहाँ पे कोई मेडिकल स्टोर है क्या? डॉक्टर का क्या? मेरे को बहुत अजीब सा खांसी आ रहा है रात से। यहाँ पे कोई मेडिकल वगैरह मेरे को बता दे। अजीब सा खांसी आ रहा है मेरे को, अर्जेंट। खांसी तो सुन ले पहले। अच्छा कोई मेडिकल स्टोर है क्या? मेरे को एकदम अजीब सा खांसी आ रहा है। ऐसा इसका कोई दवा मिलेगा ऐसी खांसी का? देखिए ये कैसा खांसी आ रहा है यार? रात से ऐसे ही खांसी चल रही है। कहाँ से? यहाँ से कैसा? यहाँ से लेफ्ट ना, फिर लेफ्ट मार के। कैसे देख, खांसी अजीब सी आ रही है भाई। यहाँ से कैसा? से खांसी आ रहा है। तो यहाँ कोई मेडिकल है अच्छा, जहाँ दवाई अच्छी मिलती है? किधर? ये जो लाइन है ना, जाओगे समय ऐसा अजीब खांसी सुने आपने आज तक? नहीं, ये ऐसी आ ही रही है मेरे को रात से। दवाई सर जी, ये कोई मेडिकल का यहाँ पे दुकान, दवा की कोई दुकान है क्या? रात से देखो अजीब सा खांसी आ रहा है। ये ऐसा खांसी क्यों आ रहा है यार? हंस रहे क्या हो, मजाक उड़ा रहे हो क्या? ऐसा खांसी है। अरे तो आ रहा है ना, इसके लिए दवा के पूछ रहा हूँ। जी ऐसा खांसी आता क्यों? लेकिन आप उसको बोलोगे तो खांस लेगा। आपको कभी ऐसा खांसी आया है? यहाँ से लेफ्ट ना। अजीब है यार खांसी। डॉक्टर है क्या इधर यार? वो अजीब सा यार, एकदम तबीयत खराब लग रहा है। कोई MBBS डॉक्टर? ऐसा कैसा खांसी आता है यार रात से यार? ऐसे कहाँ पे? अजीब खांसी है यार। ऐसी कैसी खांसी आती है? अरे एकदम ही अलग आ रहा है, सुबह से चालू है। डॉक्टर मेडिकल कुछ है? वीडियो बना रहा था यार कॉमेडी। ये मैं क्या बोल रहा था, यहाँ पे कोई डॉक्टर मेडिकल स्टोर है या? मेरे को अजीब सी खांसी आ रही रात से। भाई हंस रहे क्यों? मेरे को भी सारे मजाक उड़ा रहे हो यार, खांसी आ रही बंदे को तो।